सबसे पहले तो आप इस रेसिपी को सेव कर लें। अगर आपने इस रेसिपी को एक बार ट्राई कर लिया ना, तो मुझे 100% श्योर है कि आप इस रेसिपी को बार बार बनाने के लिए मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि ये रेसिपी है ही इतनी ख़ास। चॉकलेट ब्राउनी केक बना रहे हैं और इतना इजी 5 मिनट में बन के तैयार हो जाता है। अगर गेस्ट आ जाएँ, बच्चों का दिल चाह रहा हो, तो जल्दी से आप बना के दे सकते हैं। अच्छा, बनाना आपने इसको किस तरह से अभी बता देती हूँ। सबसे पहले 1 कप मैदा ले लें, उसमें हाफ कप कोको पाउडर डाल दें। सबसे पहले हमने ड्राई इंग्रीडियंट्स को छान लेना है। हाफ टी स्पून डाल रही हूँ बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर का। अब इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। कॉफ़ी ऐड करूँगी 1 टेबल स्पून। कॉफ़ी आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर डाल लें तो बहुत अच्छा है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे। अब इसमें जी मैं डालूंगी हाफ कप शुगर का डालूंगी, 1 अंडा डालूंगी और हाफ कप ही मैंने इसमें कुकिंग ऑयल का डाला है। और इसको हमने फिर अगेन मिक्सिंग का काम करना है। हाफ कप कुकिंग ऑयल डालने के बाद इसमें मैं डालूंगी वनीला एसेंस 1 टीस्पून और इस तरह से हाफ कप में इसमें मिल्क ऐड करूंगी। वार्म मिल्क आपने ऐड करना है, ठंडा फ्रिज का निकाल के नहीं डाल देना। अच्छे से मिक्सिंग कर लेनी है, स्पैचुला से मिक्स कर लें, फिर इसको मिक्सर से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से इसमें ना गुठली नहीं रहनी चाहिए। अच्छे तरीके से जब ये मिक्स हो जाएगा, इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा ना, फिर अब हमने कोई भी हीट प्रूफ ओवन प्रूफ डिश ले लेनी है, क्योंकि हमने ओवन में इसको बनाना है, माइक्रोवेव में। इसको ग्रीस कर लेंगे ऑयल के साथ इस तरह से। और फिर अब ये जो हमने स्मूथ सा बैटर बनाया था ना, इसको हमने शिफ्ट कर देना अपनी ट्रे में। जैसे ही इसको हम ट्रे में शिफ्ट करेंगे, अब हम जाएंगे अपने ओवन की तरफ। हमने ओवन में इसको रख देना। अभी मैं आपको ओवन में रखते हुए भी दिखा दूंगी और उसका टाइमर भी आपके सामने सेट करूंगी, ताकि आपको पता चल जाए कि कितना टाइम लगाना है। अच्छा, ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको ओवन में रखा और 5 मिनट और 25 सेकंड का टाइम मैंने लगाया था। यहाँ पे जी मैंने चॉकलेट ले ली थी, मिल्क चॉकलेट 1 बार लिया था और उसमें 3 टेबल स्पून मैंने दूध के डाले थे और इसको मैंने फिर ओवन में रख लिया था 1 सेकंड के लिए। दूसरी तरफ हमारा केक भी जो था वो रेडी हो गया था। इस तरह से आपने टूथपिक से चेक कर लेना, अगर आपके पास टेस्टर है तो चेक कर लेना। ये बिल्कुल भी अंदर से कच्चा नहीं था, बहुत अच्छा। अभी मैं आपको कट भी करके दिखाऊंगी, एंड रिजल्ट लास्ट में देखा करें। इस तरह से जो चॉकलेट हमने मेल्ट की थी ओवन में 30 सेकेंड्स लगा के, इस तरह से ऊपर स्प्रेड कर लेंगे अच्छी तरह से। जब इसको स्प्रेड कर लेंगे, कोको पाउडर इस पर डस्ट कर लेंगे खूबसूरती के लिए। और अब इसको हम कट करेंगे। कट आपने ज़रा प्यार से करना है, वरना सारी जो उसकी खूबसूरती है वो ख़राब हो जाएगी। बहुत सॉफ्ट मॉइस्ट फजी अंदर से बना था। कोई भी आपको इतनी इजी केक की रेसिपी नहीं बताएगा। तो अभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ फॉलो भी कर दिया करें और शेयर भी कर दिया करें।